आम तौर पर देखा जाए तो हर पंछी अपने बच्चों के लिए अच्छे से अच्छे घोंसले बनाने की कोशिश करते हैं, परंतु यह एक ऐसा पंछी है जो अपने अंडों को ऐसे ही कहीं भी छोड़ देता है। दोस्तों, यह है व्हाइट टर्न बर्ड। वैसे तो पंछी की यह प्रजाति अपने घोंसला नहीं बनाती, बल्कि किसी भी पेड़ के टहनी पर अंडा दे देती है, और यह सिर्फ एक ही अंडा देती है। और यदि थोड़ा भी इधर उधर हुआ तो अंडा नीचे गिरकर अन्य जानवरों के लिए मुफ्त की दावत बन जाती है, और अंडे के कचुम्बड़ बनते ही यह फिर से अंडा मेकिंग प्रोसेस में लग जाते हैं। और उसके बाद ब्रांड न्यू अंडा आते ही ये पंछी अपने अंडे की और अच्छी सी देखभाल करने की कोशिश करने लगते हैं।